इस वक्त कनाडा के शहर टोरंटो के अंदर फ्राइडे का दिन है। आज मार्च की 22। बहुत ही सीवियर किस्म का स्टॉर्म आया हुआ है यहाँ पे। और ये स्प्रिंग का वीक है, लेकिन ये क्या है, वेदर बहुत अनएक्सपेक्टेड हुआ हुआ है और काफ़ी जो है ना सीवियर किस्म का स्टॉर्म है इस वक्त। और हम लोग इस वक्त अपनी जॉब पे निकले हुए हैं, तो ये देखें ट्रक चल के सारी ये स्नो जमा हो गई है और काफ़ी डिफ़िकल्ट वेदर हुआ हुआ है इस वक्त। सर्दी बहुत शदीद है, इतनी सर्दी शदीद है, गाड़ी आपको हर रोज़ स्टार्ट रखनी पड़ती है क्योंकि बदन को भी मतलब बॉडी को भी वार्म चाहिए। तो ये काफ़ी हैवी स्नो हो रही है इस वक्त। मैं इस वक्त कनाडा के शहर टोरंटो के स्कारबरो साइड ईस्ट साइड के ऊपर हूँ। यहाँ पे किसी काम से आए हुए थे और बस यही लाइफ है। थैंक यू वेरी मच, टेक केयर, बाय।